अरे यार आ रहे हैं। मैं तो कहता हूँ भाई ऊपर चलो अपने ड्रॉप पे। चल बाबू का ना जोन रहा ना, देख लेना कुदाना मत भाई, देखो कहाँ चल रहा है। हाँ, वहाँ चलो। एक ही टीम कूदी है अभी नीचे, वैसे तीन ही बंदे कूदे, इनको लेना है। अबे सैस इस साइड आजा। मार्क देख ले भाई। सेल से लेट हो गया, ठीक है स्केर में और तू फिर से गैरेज में डायरेक्ट जाएंगे। ओके सर। अरे यार मम्मी आ गई थी भाई, सॉरी। बहुत टीम जैसे यार। मैं बग्गी ले रहा, बग्गी ले रहा, बग्गी ले रहा, ये जा रहे हैं छोड़ दे गैराज छोड़ पे, दे छोड़ बग्गी दे, पे हाँ लगे तो लेता बग्गी हूँ। लेगा तो बग्गी ले ले। छोड़ दे सेल्स तू भी पीछे आ जा। Watch ये घर पे आ out! जा, ये वाला घर पे आ जा। ये मुड़ गए, सभी मुड़ गए बहुत क्या? बंदे उतर चुके हैं। नहीं, दो ना बंदे जा ना रहे हैं, दो बंदे तेरे जा पे रहे जा हैं। रहे हैं तो बग्गी लेके निकल, बग्गी लेके निकल तू। तेरे पे आ रहा है, इसको पेल, Watch उसको पेल। out! आगे जा रहा है। Marked a location. स्केल हाँ ट्रैक हाइड्रो पे इधर उतरा है, बंदे ठीक है। आ रहे आ रहे आ रहे आ रहे। हम पे बंदे आ रहे, ठीक है। पीछे के साइड है पर स्केर स्केर तो हम पे आ जा, ठीक है। सामने नहीं जाएगा, उस साइड बंदे तुम हैं। पे हूँ, तुम पे हूँ। हम पे आ। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है उस ठीक साइड है। गाड़ी क्यों घुमा रहा है चूतिए? बोल तो रहा है हाइड्रो वहां पे बंदे हैं। सॉरी सर। दूर हट। अबे दल्ले गन दल्ले स्पॉन मेरी नहीं गन है वो। क्या? मेरा स्पॉन नहीं है, मेरी 17 और गन 19 पे। का फाइट हो रहा है गाइस। 19 और 17 के नॉक ये है। दोनों को पहले क्लियर करो, तुम लोग गन ले लो, ठीक है। गन ले लो, मैं हम लोग कवर देंगे दो बंदे। और दो बंदे गाड़ी से जाएंगे। राइट वाले को भाई क्लियर मेरे करो पे पहले। शॉटगन है दोनों। लूट लो ना पहले, देख लो क्या है। दे मेरे को, दे मेरे को। I need a मारना है इनको, side इनकी scope. मां लेता से हूँ तो लेता रुक हूँ। जाओ। गाइस फटाफट फटाफट आओ, क्लियर करो क्लियर करो। क्या रहा स्केयर रहा। बगी ले क्या? मेरे को करेक्ट इन्फो दो। अरे Watch यार। out! भाई अभी ये इस पे तो है नहीं कि पूरा I got करेक्ट इनको दो। supplies. ले रहा, रुक जाओ। डीबीएस ले रहा। हार्डर मेरे को इन्फो नहीं, तो बग्गी घुमाएगा या मैं घुमाऊं बता। रुक। अरे दोनों मिलके पुश करोगे भाई, क्या बोल रहा हूँ, सुन नहीं रहे हो क्या? किस साइड एक बार मार्क लगाना। राइट से बिठा लो, एक को बिठा पहले। हाँ जा जा बैठ। चल चल चल। ये Watch वाले घर पे out! डालो। मेरे पे वेस्ट नहीं है, लेफ्ट ठीक वाले है। घर पे। 17 और 19 का अभी लेफ्ट तक वाले फाइट घर हो पे, रहा है, ठीक लेफ्ट है। से 19 के डालो, दो नॉक लेफ्ट है। से डालो ना। लेफ्ट से डालो ना रे। चल आगे बढ़। कोई नहीं लग रहा। घुमाओ, फिर एक बंदा घुमाओ बाकी। अभी एक कोई- बंदा घुमाओ बाकी सब। घुमा ले, तू घुमा ले। आ जाओ आ जाओ, थोड़ा ओपन में आओ। लूटेड तो है ही भाई। बंदे भी आसपास ही होंगे। देखना रोड के साइड देख, रोड के साइड देख, यहाँ पे दिख नहीं रहा है तो हाइड्रो। निकल गए क्या? निकल गए, मेरे को भी लग रहा है। तो मैं और ये गाड़ी जा रही, ठीक है। तुम लोग तो सेफ रहना। आजा। अरे हाँ, बेटा बेटा। ना ना, ये बंदे वहीं पे गए, उस साइड ही गए। रिस्क लेना पड़ेगा कुछ भी। माइक माइक माइक। I need a stock. I need a stock. I need a stock. I need a stock. ये ले बग्गी ले। गन Marked a vehicle. गन फेंक रहा था भाई।
फटाफट फटाफट ले फटाफट ले फटाफट ले। पे लगा है पे उसे। सरेंडर हुआ हम पे मत कर बे। चल चल उन लोगों को ले आ रहा हूँ। अरे लूटने के लिए किया था बाबू। बहुत ही लेट हो गया। सुन, तेरे पे वो स्मोक वाली गन है क्या? स्मोक वाली गन है? हाँ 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 अबे ओपन से बंदे आ रहे हैं ओए। ये ले। Watch ये out! वाले घर पे ये वाले घर पे ये वाले घर पे जल्दी जल्दी तो मार लेंगे इन लोग आज। अरे बिठा ना है ड्रोन। हाइड्रो उन लोगों को बिठा के ला लो। ऐसे नहीं मैं भी लेने जा। हाँ तो हम दोनों पे पक गए अब क्या कर सकते हैं। बैठ जा फिर। 4x से क्या तेरे? पोप है क्या? हाँ बैठ रहा हूँ। पोप है? सुनो सुनो ये वाले घर पे मैं मुड़ के एक ही बंदा जाते दिखा था। ठीक है स्केयर तो यहाँ पे रुक। ऊपर से कवर दे। यार एक आ जाओ। भाग रहे यार एक मारो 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 मारो। नॉक हो गया, जोन से नॉक हो गया। लिया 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 लिया। मैं heal कर रहा हूँ। ठीक ही है। ओपन सा ले लो। बहुत बढ़िया। चलो खत्म खत्म ना। केयर आ जा। एमो नहीं है मेरे पे 5 का है क्या रिज भाई तुम पे थोड़ा सा उठा ले उठा एक्स्ट्रा? ले। उठा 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 इससे उठा। I got 3x supplies. 3x चाहिए तेरे को? बेटा आजा स्केयर बैठ जल्दी बैठ। रिलोड कर लेगा बाद में। 3x चाहिए गाइस किसी को? चोकर है भाई। अगे गाड़ी जा रहा है गाड़ी जा रहा है गाड़ी जा रहा है। मार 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 मार। पीछे बंदे उसके पीछे बंदे पीछे बंदे। अबे नहीं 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 राइट राइट। अरे यार टीम 7 ही थी भाई ये तो। निकल गए ना तुम लोग। ऊपर से मार सकते हो मार सकते हो मार सकते हो मार सकते हो मार सकते हो। 1 HP है बे वो। गोले के पत्थर पे गया है राइट पे। बहुत बढ़िया। Watch कूप out! वाले को देख लो, कूप वाले को। पैर पे हाँ पैर पे Watch out. ये सॉरी यहाँ पे। शैक पे कौन से साइड पे? आराम से गाइस आराम से। Watch ठीक है out! ये नीचे से आएगा ना राइट अरे सामने 10 मार्क लगाए हो यहीं पे। तुम लोग। कोई ना कोई एक लगा। मार्क लगा दो लगाओ। भाई उसको पता नहीं है अरे रुक भाई। जा। एक मार्क उसको लगाओ। कवर दे दे। अरे पता ही नहीं कहाँ से कवर दो, दिख ही नहीं रहा है कुछ। अरे शैक होता है ना भाई रिज के नीचे। वो मार्क भी कर रहा है हाइड्रो भाई। कैसा बात कर रहा है सेल्स। अरे अरे वो दो भाई बंदे हैं क्या पेटी पे? देख ना जासिया पे 2 बंदे मरे पड़े हैं। ओ ये ठीक है। शैक के लग नहीं अंदर रहा है मेरे को बाहर कोई है बे तुम लोग कंफर्म बताओ। आ रहा हूँ। अंदर ही है क्या? रुक जा मैं आ रहा हूँ। नेड कर रहे हैं भाई देख के। डैमेज है Awesome. बहुत ही Nice. बढ़िया। आ जाओ गाड़ी दिलाता हूँ। हाँ आ जाओ गाड़ी दिलाता हूँ फटाफट दो फटाफट accurate फटाफट net फटाफट। अरे आ जाओ सेकंड, पहले। एक हाँ अरे जाओ। लूट मिलेगा भाई। इतना मरते क्यों इधर लूट के लिए? ये देखो कितना पेटी है। पहले गाड़ी ले लो। टायर है कि नहीं देख ले इसका। और पेटी भी पेटी लूट ले। यहाँ पे पेटी है। कम लॉबी बचा है बे, इजी खेल लेना। इसमें भी अच्छे पॉइंट्स ले लो। ये एडवांस इसने मतलब एडवांस तो है बट इसने सेटिंग थोड़ी चेंज कर रखी है, तो जोन का देख लेना, बीटी हो सकता है। वो वाली गन है क्या? मेरी पेटी में थी स्मोक ग्रेनेड का। ना वो उसका बात कर रहा है वेल्डिंग का। अच्छा अच्छा
तेरी आजा पेटी राइट से किधर है? निकलते हैं छोरो, आजा आ जाओ। मेरी पेटी रहने दो, लूट लो, छोड़ो भाई, जब तो लेट हो गए। कोई लेट नहीं हुआ। अरे लूट लो, देख, मेरी वो डबल वन है लैग हो उसके रहा है। तरफ है। राइट से आओ ना, क्यों हिल विल चल रहे हो? अरे माधव। भाई इनके बंदे क्या हैं भाई, मेरे को समझ नहीं आ रहा। टीम 7 के 2 बंदे इन्होंने पीछे छोड़ दिया, और खुद 2 बंदे कहाँ कहाँ से रोटेशन दे रहे हैं, गाड़ी में से बिठा लेते। रोटेशन है, रोटेशन है। मिडिल से हो, ठीक है। राइट रोटेशन है मेरे मार्क। लेफ्ट ले ले, घर है सामने। स्क्वाड के राइट पे जा रहा हूँ। साले छोड़ लिया कर आ ब्रेक, जाओ। रेस नहीं छोड़ता भाई तू। देख के भाई सर, अरे डरे क्या जिम करे रेस के? छोड़ देगा ना वो, खुद ब खुद वो हो जाएगी बैलेंस। अरे भाई मैं नहीं छोड़ता रेस, एक्सीलेटर पे पूरा पैर होता हमेशा। डरे क्या? तो लेफ्ट देखा गया तो जा रहा थी 35 किलो भी भाई, थी। नाइस। बे बंदे नाम हुए तेरा यहाँ पे, तो- बंदे हैं। Watch out! फाइट खत्म हुआ अभी भी शायद, स्मोक हो रहा है। देख रहा हूँ किल मिले तो। ना छोड़ दे, छोड़ दे, वो छोड़ देखो, दे। अरे वो देखो, गेट पे खड़ा था ना वो भाई। किल नहीं था। ना नहीं नहीं, गेट पे खड़ा था वो, मेरे को लग रहा है फाइट खत्म चल है रहा इन है लोग का, इनका भी, खत्म वो है, गेट पे खत्म है। पीक लेके ना खड़ा ना था। ना, हाँ खत्म है। आ जाओ, छोड़ो छोड़ो छोड़ो। चिकन के लिए देख लेते, किल हो गया ऑलरेडी। ओ यार तेरा वो तो दुनिया की। जासना का 2 घर कंपाउंड ले सकते हैं हम लोग ऊपर वाला। वही देख रहे। नाइस यार सल्ट, यार तेरी ड्राइविंग बहुत मस्त है यार। ना ना ना, लिया हुआ है, लिया हुआ है, ले लिया है वो। लेफ्ट से आ जाओ, आ जाओ, लेफ्ट से आ जाओ, लेफ्ट से आ जाओ, पूरा लेफ्ट से आओ, देखते हैं बाकी। रुकता हूँ मैं इधर, आप जाओ स्टार्ट कर जाओ। रुक रुक। फ्यूलिंग कर ले। वो बंदे बंदे मैंने बंदे फीलिंग पे। दूसरी गन लेके चलो डाल दो, लैम दो। स्मोकर के डिब्बे रुक के देख सकते हैं, तो क्या तू नीचे पड़ेगी, रहने दे यहाँ पड़े। डब्बा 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 इसका, रुको रुको मत, रुको मत, रुको मत, रुको मत। ये रिकॉर्डिंग ना मांग ले बेंचोद, गलत ही उतारा है। रज भाई तो है ही हैकर भाई, असल जिंदगी में भी गेम में भी भाई। रुक जा, वहीं पे रुक, वहीं पे रुक, वहीं पे रुक। मैं फीलिंग कर रहा हूँ। तुम लोग को फीलिंग करना है क्या? नहीं बंदे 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 सामने, वो डिब्बे का है, बाइक है वो। बंदे हैं Watch यहाँ पे, out! मेरे मार्क पे बंदे हैं, ठीक है। अरे कोई नहीं, राइट से अगर जोन कट गया ना, सुनो सुनो मेरी बात सुनो, ये देखो ये जोन कट गया ना राइट वाला, तो हम लोग पूरा जोन के बाहर से एच पे रोटेट करके सीधा ये ऊपर वेयरहाउस वाला स्लैम दे सकते हैं मेरे वहां पर। उधर ना फाइट इजी निकलती है। क्या कहते हैं उसको, रीचे से बहुत मैं तो सारे। कह रहा हूँ भाई, तुम अभी अभी जोन के बाहर से रोटेट करके पकड़ ही लो। ऊपर तो बहुत कम टीम्स होंगी, देखूं क्या, लाइव देखता हूँ, रुको। ना ना, अभी खेलो, अभी खेलो। मत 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 लाइव वगैरह मत देख, ये सब नहीं करना। पुढे धोका इधर आहे. रोटेशन बढ़ती जा रही है। तुम लोग का पीछे वाले का घर देखते रहना, ठीक है। एक बंदा मादर चोद। देखो लेफ्ट तो ना जाए, राइट ही जाए। देख लेंगे। Marked a location. चलो रेडी रहो गाड़ी में। चलो चलो राइट से, right चलो से राइट से, राइट से। ना ना, लेफ्ट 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 लेफ्ट। भाई मैं भी क्या बोल रहा हूँ।
ब्रिज लेफ्ट क्रॉस आ जाओ, कर लेफ्ट आ पाएंगे? जाओ, जोन के बाहर से देंगे, जोन के बाहर से देंगे आज। ओके समझ गया। हाइड्रो तेरे वेल्डिंग में कितना है? तुम लोग का फुल है ना? मेरे पे कर दो ना फिर। इसका कॉल आ रहा है, सेल्स का कॉल बोले। नहीं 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 मेरा पूरा नहीं है लेफ्ट वो। आओ, पूरा लेफ्ट आओ। सेल्स केयर का है फिर। तो हमको क्यों सुनाई दे रहा है? मेरा था भाई, मैं लाइव देख रहा था ना इसलिए। ये वाला खाली है, सैक पे रुक जाओ। रिज भाई सुनो सुनो। टाइम पे चुपचाप रहा कर, ठीक है? तेरे लिए मैं यहाँ पे Watch गाड़ी का out! साउंड नहीं ले पाया। हाँ कीरा है, देख रहा देख रहा। मेरे मेरे गाड़ी में वो करना, रुक जा अभी रुक। मेरे गाड़ी में कर सेल्स, रुकना भाई, तू क्या कर रहा है? अबे स्टेबल हो जा अरे सेल्स, वहीं पे रुक तू। गोल गोल घुमा रहा हूँ भाई। क्यों घुमा रहे हैं? हम दोनों घुमा रही है ना। Watch out! यहाँ पे आ, कर। कीरा फूटा होगा बे। आजा तो, बैठ बैठ बैठ, जोन मेरे पे बैठ, मेरे पे जोन बैठ, नहीं है हाँ, मेरे पे मेरे पे जोन बैठ नहीं ना। है। कोई बात नहीं, जाना चेक करके आ, चेक करके आना, चेक करके आ। तेरे को डैमेज थोड़ी ही पड़ेगा उतना। ओए सेल्स मेरे पे, सेल्स अभी तो अभी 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 तो ले ले ले, ले मेरे फ्यूल भी है। Watch out! सेल्स देख देख देख, मेरे 1 2 3 1 2 3, जल्दी है जल्दी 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 जल्दी। Marked a location. इसको इसको 1 2 3 बैठ, जल्दी जल्दी 1 2 3। नाइस, चलो चलो इनको डालो, इनको डालो डालो डालो, हाँ डालो। मैं दूर से कवर दूंगा, ठीक है? वहाँ पे नेट वेट करो, नेट वेट करो जाके, नेट वेट करो जाके वहाँ पे। ज्यादा क्लोज नहीं बे। वन एच पे एक बंदा, वन एच नॉक, बहुत ही बढ़िया। राइट घर पे है, राइट घर पे बंदा है एक, राइट घर पे एक बंदा है। चल कवर दे, इसको कवर दे, इसको कवर दे। कोई ना, बच गया मैं। पीछे से Help! Watch सेफ हो out! गाइस, इसको ले लो ना गाइस, इसको ले लो पहले, क्लियर करो इसको लॉक है जब सेफ हो। मैं हाइड्रो तू मेरे पे आ जा। हाँ जाओ। सेल नहीं, वो कवर नहीं दे सकता है, पड़ेगा। वो देखो ओपन से। सेल्स तू उस पे डाल दे, सेल्स तू उस पे डाल दे, सेल्स तू उस पे डाल, उस पे डाल जाके नेट वेट कर। नेट नहीं और है, तब रुको। तक हाइड्रो भी आ जाएगा। अरे मेरे पे ये हाँ तो गाड़ी है ना, जाना मैं तू, टाइम बाय कर हाँ सकता हूँ। जाना तू, इजी इजी। Awesome. जा हाइड्रो तू भी जा, हाँ कवर दे दे इसको। Help! पीछे भी आ Watch गया, out. नहीं स्मोक करना था हाइड्रो। उसको ले लो, जा फटाफट जाओ। नहीं नहीं उसको ले लो हाइड्रो, उसको ले लो हाइड्रो, जल्दी जा वहाँ पे जा, हाँ हाँ मारो। जल्दी लो जल्दी लो जल्दी लो। बहुत बढ़िया, रुको अभी आराम से आना मेरे पे। Watch अबे ये out. 2 बंदे हैं, तुम लोग वहीं पे खेलो, वहीं पे खेलो। नहीं नहीं मत आना, खेलो वहीं पे खेलो। जस्ट देख के ब्रो। हाँ खेलने देना इधर। नेड Building आएगा, में नेड नहीं आएगा, क्या? चल देख के। ना ना नेट नहीं नेट आएगा। मैं बोल रहा हूँ जब नेट आएगा। एक नॉक निकाल दोगे ना तो मैं बच जाऊंगा, बस बिना नॉक के मत आना। तिथे इस बघा वाले पुढे पे कोई नहीं है धोका ना? छोड़ो मैं बचूंगा। वाले हाँ पे तेरे कोई वाले नहीं पे है? कोई नहीं है, तेरे वाले पे कोई नहीं है। ये Watch यहाँ out. पे सब यहाँ पे। हाइड्रो बिल्डिंग में मत करना। अबे मेरे वाले पे जोन है, अबे मेरे पे आ जाओ, मेरे पे जोन है बे। Marked Head on a अबे यहाँ पे building डाल दो, है यहाँ पे नीचे। डालो, यहाँ पे डालो, यहाँ पे हाइड्रो डालो। ने बिल्डिंग नहीं यूज करना, बिल्डिंग नहीं यूज कर। अबे नहीं यार, गलत कॉल हो गया। मेरे पे आ जाओ, मेरे पे आ जाओ। दो दो वहाँ पे पत्थर है, ठीक है? वो 2 पत्थर पे डाल दो। आगे जा हाइड्रो। हाइड्रो हाँ इस वाले पर खेल ले।
खेल ले हाइड्रो खेल। हाँ कवर लगा के खेल ले। अब लेफ्ट पे आएगा, इन लोग को तू नेट करेगा। Watch out! अरे सुनो, गाड़ी आ गया, लेफ्ट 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 गाड़ी। साउंड आया ना? नहीं नहीं नहीं, फिर ये सेल्स का गाड़ी होगा। इनके क्रेट पे बिल्डिंग आने तो देखना, और मेरी ठीक मैं कर दे। गलत कॉल बे भाई, मैंने गलत कॉल दे दिया भाई, मैं भी बच जाता यहाँ पे। हेडरूम बिल्डिंग का नहीं। पानी वाला और एक है। जल्दी करते हैं। फोन ले दे यार, जो फोन ले दे। थोड़ा साइड हो जा बस। हाँ बस, स्मोक नहीं करना था बे। स्मोक क्यों कर? चल देख के, हाँ नॉक। थोड़ा आगे एक जाओ। बात बता रहा हूँ, सुनो 4v2v2 है, ठीक है तुम्हारा? ठीक है, चौक भी है। अब 3v2v2। लेफ्ट वाले, सेल्स लेफ्ट। हाँ देखा। नेट कर पद से पैर के पीछे है वो। Watch out! करता रहे 3 नेट कर, कंसेक्यूटिव कर पैर के पीछे। थोड़ा आगे खेलना पड़ेगा मुझे। इसको कर दो ना गाइस, इनको क्लियर कर दो। आ जाओ, ओए कर दो। जाओ पानी का यूज करो। दो बंदे ही पानी हैं। का यूज कर। पानी का यूज कर। मार दो। हाइड्रो इसको आजा। निकल रहा है वो। निकल गया वो। इसको बिठा ले, सेल्स बिठा ले इसको। हाइड्रो को बिठा ले। हाँ चल। जोन नहीं है बाबू, जोन नहीं है 10 Watch सेकंड। out! राइट पे जोन है ना। उठा ले इसको। Vehicle is smoking! जल्दी करो। गई। जाओ स्मोक कर लो, कोई बात नहीं। कर लो स्मोक करो। 19 सेकंड है। आ रहा है जोन, ठीक है। बार आगे बढ़ो। हील कर ले, सेल्स हील कर सेल्स हील कर ले। यहाँ पे लेट जाइयो, ठीक है। लेट जाइयो सेल्स हील कर। अरे रुक जाओ। नहीं सेल्स उतना। बस। अबे उठ क्यों रहा है तू? हाँ हील कर। अरे किल ले। इसको नॉक दे। बहुत ही बढ़िया। गाड़ी पे बैठ गया। गाड़ी वाला फोड़ दे। बहुत ही बढ़िया। लास्ट आ जाओ। पुश करो गाड़ी के पीछे है। नेट करता रहे। फुटेगा गाड़ी के पीछे। Awesome! बहुत